देख रहे हो आलोक के ट्रैक्टर में कितना कीचड़ फंस गया है। देखो देखो चारों तरफ से ये पूरा फंसा है। अभी हेरने लगा है, हेर रहा है आलोक। अब मेरे पास हेरने के लिए लाया है। दो हेर देता हूँ, दो डंडा, दो डंडा डंडा। ये आलोक पूरा कीचड़ में खेल रहा है और पूरा कीचड़ कीचड़ कर रहा है। देखो कैसे कर रहा है सबको। देखो हेरो ना, हेरो हेरो आलोक हेरो। देख रहे हो कैसे ये रहा है मिट्टी को। देखो हाथ से निकाल रहा है, कीचड़ पे खेलेगा फिर उसके बाद निकालेगा। देखो देखो कैसे निकाल रहा है।